Yo, what is going on, guys? This is Alejandra from Something Techie, and today we are going to unbox a FR900 continuous band sealer machine with an emergency button. I'll continue this video in Hindi, so keep watching. Unbox this box. जैसे आप देख सकते हैं ये काफ़ी बहुत बड़ा बॉक्स है, प्रॉपरली पैक्ड है. सो वी आर गोइंग टू कट दिस ऑफ. हम इसको काटने लगे हैं. आप देख सकते हैं प्रॉपर थर्माकोल में ये पैक्ड है. एंड और आपको यहाँ पे ये सामान मिलता है. इसके अंदर जैसे आप देख सकते हैं ये इसकी वायर है और इसके सब कुछ पार्ट्स हैं, और आपको 2 बेल्ट और साथ में इसका एक स्टैंड मिलता है और स्क्रू ड्राइवर वगैरह जो आपको मशीन आगे चलाने के लिए बहुत मदद करेंगे. तो इसको हम साइड पे रखते हैं. और अब हम इसको उठाएंगे और इसके नीचे देखेंगे कि हमें इसके नीचे क्या मिलता है. जैसे आप देख सकते हैं मैंने इसको उठा दिया. ये एक इमरजेंसी बटन है. कभी आपको लगता है कि ओवरलोडिंग हो रही है या कुछ हो रहा है तो ये बटन को आप प्रेस करके एकदम ही मशीन की हर एक चीज़ को स्टॉप कर सकते हैं. सो इसको निकालते हैं बाहर. नाउ यू कैन सी, आप देख सकते हैं ये मशीन. तो ये आपकी मशीन है जो आपको जो अभी हमने अनबॉक्स की है उसके बाहर मिलेगी. तो अब मैं बताऊंगा कि जो इसके साथ एसेसरीज मिली थी वो कहाँ पे हम यूज़ करते हैं. तो जैसे आपको मैं बताता हूँ, पहली एसेसरी जो इसकी ये है केबल. इसको देख के ही पता लग जाएगा कि ये इसको स्टार्ट करने के काम आएगी. ठीक है, तो हम इसको अभी रखते हैं साइड पे और अभी इसकी बाकी एसेसरीज देखते हैं. तो अब ये बेल्ट्स हैं, जो ये बेल्ट आपको इस मशीन के एसेसरीज़ के साथ फ्री मिलती है. तो ये यहाँ पे फिट होती है. अभी आपको इस बेल्ट को फिट करने की ज़रूरत नहीं है, ये आपको एक्स्ट्रा ही मिली है. इसके साथ पहले ही इसकी फ़िटिंग सब हुआ होता है. अब मुझसे काफ़ी लोग पूछेंगे कमेंट्स में कि इसकी इंस्टॉलेशन कैसे होती है. तो इंस्टॉलेशन का कोई चक्कर नहीं है. इंस्टॉलेशन इसकी पहले से ही कंपनी दे के भेजती है. आपका ये सब बेल्ट्स वगैरह, ये मीटर सब चेक होके आता है. तो ये जो EPCOM है जो इस मशीन को अभी अमेज़ॉन पे बेच रहा है, वो आपको इन सब चीज़ों की पूरी असेंबलिंग करके पूरा सेट करके भेजता है. ये बेल्ट्स आपको एक्स्ट्रा मिलती हैं. और अब जो ये बेल्ट है इसको हम बोलते हैं टीथ बेल्ट भी बोल सकते हैं, टीथ बेल्ट, क्योंकि यहाँ पे थोड़े ये हैं स्ट्रक्चर्स वगैरह जैसे आप देख सकते हो. तो हम इसको टीथ बेल्ट भी बोलते हैं. तो ये यहाँ पे यूज़ होती है. इसका काम बस यही होता है, जब पैकेट आप यहाँ से डालते हो और अब वहाँ से होते हुए बाहर को निकलता है तो ये सिर्फ उसको एक पुश देने के काम आता है, अच्छी तरह बाहर निकलने के. तो ये 2 चीज़ें हो गई जो इसकी 2 टाइप्स की बेल्ट मिलती हैं. तो अब आगे आपको मिलता है स्क्रू ड्राइवर. कोई नट वगैरह ख़राब हो तो ये स्क्रू ड्राइवर, कोई नट वगैरह ख़राब हो तो ये आप इसका यूज़ कर सकते हैं. तो आपके पास मामूली भी होता ही है. तो इसकी बारी है ये चीज़. तो ये इसके स्क्रूज जो होते हैं इसके अंदर जो आपको
नट वगैरह मिलते हैं, ये आपको उसकी सेटिंग के लिए काम आएगा। जैसे कि ये हो गया ऐसे स्क्रूज, इसके अंदर मशीन के जहाँ पे मोटर लगती है इसकी बैक साइड, वहाँ के बड़े बड़े स्क्रूज, तो उन सब की सेटिंग के लिए ये दोनों साइडें काम आ सकती हैं। तो अब ये जो लास्ट है तो इसके बॉक्स के अंदर मिलता है आपको, इसके साथ स्क्रूज वगैरह भी मिलते हैं। ये चीज़, तो ये चीज़ आपकी, ये चीज़ यहाँ पे लगती है, कुछ ऐसे करके सेट हो जाती है। ये चीज़ आपको तो दी जाती है जैसे अब कोई नया बंदा है जिसने अभी इसको नया नया ख़रीदा है, पहली बार किसी ने इसको यूज़ करना चाहे, तो वो यहाँ से पैकेट को लगा के इसको सेट कर सकता है कि मतलब कोई भी पैकेट में अजीब सी जैसे इधर उधर को कहीं मुड़ा ना हो, तो ये आपको एक बिल्कुल सीधा प्लेन चीज़ बना के दे देता है। तो एकदम प्लेन बन जाता है इससे। तो जब हम इसको यहाँ लगाते हैं तो इसमें से जब हम पैकेट डालते हैं तब वो प्लेन होता है, तो वो यहाँ से पास होके एकदम सीधा उस साइड से निकल के आपका एक अच्छी तरह पैकेट पैक होके निकल आता है। तो ये होगी इसकी एसेसरीज। तो अब जो आगे है इसकी एसेसरीज को हम साइड पे रखते हैं। जो अब आगे है वो है इसके बटन्स। तो ये चीज़ है जो एक इमरजेंसी बटन है, जैसे मैं आपको पहले भी बता दिया कि कभी आपको एकदम ही मशीन किसी कारण के लिए बंद करनी पड़ती है, तो आप ज़्यादातर लोग इधर से नहीं बंद करते। वैसे इसका भी काम वही है, तो ये ऑन ऑफ के काम आती है, ये एकदम स्टॉप के लिए। तो अगर कभी ये बटन बंद भी हो जाता है, जब ख़राब हो जाता है, तो ये आपको एक तरह से एक बैकअप के लिए हो सकता है। तो ये जो है ये हीटर है, अगर आप इसको ऑन करते हैं तो ये इस मशीन की हीट बनाता है जिससे आपका पैकेट आराम से सील हो जाता है। तो ये है, ये इसका फ़ैन है, मशीन को साथ साथ में कूल करता है, क्योंकि जब आप यहाँ से इस जगह से जैसे आपने इसको 100 पे सेट किया, ठीक है, तो जब आप इसको 100 पे सेट करते हैं लाइक दिस, जब आप इसको 100 पे सेट करते हैं तो जब भी इसका टेम्परेचर नॉर्मल रखने के लिए कि मतलब सिर्फ 100 पे ही रहे, ये उससे ज़्यादा ना जो जाए उससे कम ना जाए, तो ये फ़ैन यूज़ होता है, एग्जॉस्ट फैन की तरह काम करता है, साथ साथ में इसकी हीट को बाहर निकालता है। और इधर को अगर हम देखें तो ये है आपका 220 वॉट का एसी अडेप्टर, जो केबल मिली थी वो यहाँ पे कनेक्ट होती है। बाकी जो इधर का पार्ट है वो तो सिंपल ही है। अब हम इसके बैक साइड देखते हैं। यहाँ पे जहाँ पे इसकी मोटर वगैरह होती है, तो ये तो हो गया हीटर का पार्ट। अब हम इसकी मोटर वगैरह चेक करते हैं। तो ये यहाँ से ऐसे खुलेगा, ये ऐसे खुल जाएगा। तो अगर आप इसके अंदर देखें तो अगर आप इसके अंदर देखें तो यहाँ पे है ये सब पार्ट्स। ये तो हो गया हीटर का, तो ये वायरिंग वगैरह, ये होगी मोटर। जो कंपनी है ईपीकॉम, वो आपको पूरे 6 महीने की गारंटी देता है इस मशीन की। तो ये तो हो गया इसका इंस्टॉलेशन वगैरह। इंस्टॉलेशन तो वैसे होती है। ये हो गया एक ओवरव्यू मशीन का। तो अब मैं आपको इसमें पैकिंग कैसे होती है वो करके बताता हूँ। और अब है इस वीडियो का लास्ट पार्ट, जिसमें मैं आपको सीलिंग करके बताऊँगा, मतलब इस मशीन से आप सीलिंग कैसे कर सकते हैं। तो उसके लिए सबसे पहले आपको चाहिए होगी ये केबल, जो आपको इस मशीन की एसेसरीज़ में मिलती है। तो अब देखते हैं कि इसको यूज़ कैसे करके हम
इसमें सीलिंग करेंगे। तो सबसे पहले आपको चाहिए होगी एक एक्सटेंशन, जैसे वहाँ पे पड़ी है। तो अगर आपके जो मतलब वो तो मैंने इसलिए रखी क्योंकि प्लग काफ़ी दूर था यहाँ से। तो अगर आपका प्लग बहुत नज़दीक है, आपने किसी टेबल पे रख के इसको यूज़ करना है और प्लग बहुत नज़दीक है, तो उसकी कोई ज़रूरत नहीं होगी। तो अभी मैं इसको इस मशीन के साथ प्लग इन करके आपको मशीन ऑन करके बताता हूँ। तो वायर 1 मीटर की होगी कम से कम। तो 1 मीटर की वायर है। तो हम इसको पहले इस पोजीशन पे सेट कर देंगे, इसमें डाल के अपने सोर्स, एनर्जी सोर्स के साथ लगाकर इस मशीन को हम ऑन करेंगे। तो आप देख सकते हैं मशीन ऑन हो चुकी है। तो अब ये है, इसको हम सबको ऑफ कर दें अगर, तो ये है इसको ऑन करने वाला बटन जिससे मशीन ऑन होगी। तो ये है, ये इसका हीट का बटन है। जो ये चीज़ है इसकी हीट को देखता है। तो अगला है ये है इसका फ़ैन, जो मैं आपको पहले भी बता चुका हूँ, इसको कूल डाउन करने के लिए मदद करता है। आप देख ही सकते हैं इसमें आवाज़ आनी शुरू हो गई है फ़ैन की। तो ये है इसकी स्पीड का बटन, इस चीज़ की स्पीड को तेज़ करता है। तो ये हमने किया ऑन। तो आप देख सकते हैं कि मशीन चल रही है। तो अभी हम इसको करते हैं ऑफ। तो यहाँ से अब हम करते हैं इसका हीट सेट। तो अभी जो मेरे पास पॉली बैग है वो 200 की हीट पे सही तरह सील होता है। तो मैंने इस मशीन को पहले ही लगा दिया है। तो ये अभी यहाँ पे 200 पे धीरे धीरे जा रहा है। तो ये सबसे पहले आपको चेक करना पड़ेगा कि आपके जो पैकेट है वो कौन सी हीट पे सही बैठता है, क्योंकि कईयों के होते हैं वो 100 पे हो जाते हैं, कईयों के 50 पे, कईयों के 300 तक का टेम्परेचर भी चाहिए होता है। तो मेरे पास जो लिफाफा है वो होगा 200 पे। अब कई कस्टमर्स ऐसे भी होते हैं जो इसको ज़ीरो पे रखते हैं और मशीन के साथ साथ सीलिंग मारने लग जाते हैं। तो ऐसे नहीं होता। तो सबसे पहले आपको इसको सेट करना पड़ेगा एक पर्टिकुलर टेम्परेचर पे जहाँ पे आपका लिफाफा सील होगा। और जब ये ऑन वाली लाइट रेड पे आएगी, ये देखो अभी आ गई रेड पे, मतलब आप अपनी पैकेट की सीलिंग के लिए रेडी हो। अब आप अपना पैकेट, आप मशीन को ऑन कर कर आराम से अपना पैकेट डालकर इसमें सीलिंग कर सकते हो। तो ये मैंने ऑन कर दी मशीन। ये है मेरे पास पैकेट, ठीक है। तो अब मैं इसको इसके अंदर डालता हूँ और इसकी सीलिंग करके दिखाता हूँ। ये मैंने डाला और ये दूसरी साइड से गिर गया। तो अब आप देख सकते हैं पूरा अच्छी तरह पैकेट सील हो गया है, पूरा अच्छी तरह सील हो गया पैकेट। तो यही थी ये वीडियो जिसमें मैंने आपको बताया कि इसकी एसेसरीज़, इसकी अनबॉक्सिंग, इसका कैसे इसको यूज़ करते हैं। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो इसको एक लाइक देना। और अगर आपको ऐसे ही कंटेंट के लिए इन मशीनों के बारे में और नॉलेज चाहिए और आप मुझे चाहते हो कि मैं एक पर्टिकुलर मशीन की वर्किंग के ऊपर एक वीडियो बनाऊँ, तो मुझे कमेंट्स में ज़रूर बताना। और डू सब्सक्राइब टू माई चैनल। थैंक्स फॉर वॉचिंग।